असेंबल कैसे किया जाता है वो आपको दिखा देते हैं। पहले प्रोसेसर लगाना पड़ता, फिर अपने को फैन लगाना पड़ता, प्रोसेसर के ऊपर अपने को पेस्ट लगानी पड़ती है, गर्म नहीं होता उससे, नहीं तो सिस्टम आपका गर्म हो जाता है। इसके लॉक करने पड़ते हैं, 4 स्क्रू रहते हैं ये फैन में, ये हो गए लॉक। इन बता कहाँ पे लगा, ये यहाँ पे सॉकेट में लगा देते हैं ना, फैन का स्लॉट है, फैन का पावर आ जाता है। ये हो गई रैम, DDR4 की रैम हो गई। NVMe SSD, WD और NVMe SSD बोल तो स्पीड आपकी फास्ट रहती है। WD एक अच्छी कंपनी है। ये ब्लू वाली है 500 GB SN580 मॉडल नंबर इसका। नॉर्मली इसकी स्पीड अच्छी रहती है। ये NVMe का स्लॉट है, इसमें अपने वापस स्क्रू लगा के सेट करना पड़ता है। ये कैबिनेट है उसका, ये अपना SMPS बॉडी अगर आप स्ट्रॉन्ग लोगे, इसमें LED का ऑप्शन भी आपको दिया गया है। USB अपने को 2.0 और 3.0 दोनों पोर्ट दिए गए। पट्टी लगानी पड़ती है। एक मिनट हाँ, इधर से ऊपर आई। मदरबोर्ड लगाने से पहले इसमें 4 स्क्रू ये लगाने पड़ते हैं, और ये लगाने से एक्चुअली अपना क्या शॉर्टिंग नहीं होता मदरबोर्ड। ये लगाओ तो आप सेफ्टी रहती है, बस ये प्लस पॉइंट है। वीडियो अगर आप 3-4 बार देखो तो आपको समझ में आ जाएगा। ये स्क्रू लगाना पड़ता है फिर इसके ऊपर, मदरबोर्ड एक्चुअली नहीं टाइट रहता मदरबोर्ड। प्रोसेसर और डिस्प्ले नहीं आता था DDR4 नहीं देना DDR4 वाली को कम से कम मदरबोर्ड में 4 से 5 स्क्रू लगाने चाहिए, उससे कैसा मदरबोर्ड कैबिनेट के साथ में अटैच हो जाता है आराम से। वीडियो कैसा लर्निंग के लिए आपको काम आता है। अगर ये वीडियो 4 से 5 बार अगर आप देखते हो तो आपको असेंबल कैसे करते हैं वो भी आपको चीज़ समझ में आ जाती है। इसमें देखो ये जो जैक दिए गए हैं
ये अपना ऑडियो जैक है और ये अपने को यूएसबी का लैंड पोर्ट दिया हुआ है। ये लैंड पोर्ट है, यूएसबी अपने ये 3.0 वाले पोर्ट, ये 2.0 वाले पोर्ट, ये वीजे पोर्ट। यहाँ से डिस्प्ले अपने यानी मॉनिटर में केबल लगाते हैं, इसको वीजे बोलते हैं। यहाँ से डिस्प्ले आता है वीजे से, प्लस ये अपना HDMI से दोगे तो और भी क्लियरिटी आपको अच्छी रहती है। बाजू में ये आपको PS2 का पोर्ट दिया गया है, ये लगाने पड़ते हैं। कौन कौन सी जगह बेटा बता देना। ये पावर स्विच, पावर का सबसे पहले लगाना पड़ता है पावर। ये कलर कॉम्बिनेशन रहता है, कलर आप देख के आराम से लगा सकते हैं। फिर कौन सा लगा रहा है? ये रिस्टार्ट पावर के पीछे, रिस्टार्ट का पावर के बाजू में रहता है, पीछे में। पीछे में। ये अभी कौन सा लगा रहा? ये भी पावर के रहता है, एचडी लेड। लगा दो। और कौन सा बच गया अभी? ऑडियो वो लगा रहा है जिसका चाहिए। अभी कौन सा लगा? पावर का ही रहता है अभी। पावर के अलग अलग है उसमें, और ऑडियो जैक भी दिया है। ये सभी आपको कनेक्शन लगाना पड़ता है। कौन सा कनेक्शन हो गया? ये ऑडियो जैक। ऑडियो जैक हो गया ये वाला, लगा दे भाई। यूएसबी का जैक। ये ग्राफिक्स कार्ड का स्लॉट है, इसमें अपने को ग्राफिक्स कार्ड लगाते हैं। अगर जब आप ग्राफिक्स कार्ड लगाते हो तो डिस्प्ले फिर नॉर्मली जो मदरबोर्ड पे जो वीडियो एचडी में है वहाँ से नहीं देना पड़ता। जो ग्राफिक्स कार्ड का स्लॉट है उसमें वीडियो एचडी में रहता है, वहाँ से आपको डिस्प्ले देना पड़ता, तभी डिस्प्ले आएगा, नहीं तो आता नहीं। नॉर्मली जब भी अपन कंप्यूटर इंस्टॉल करते हैं तो ज़्यादातर लोग इसमें ये गलती करते हैं, तो डिस्प्ले कहाँ से देते हैं? मदरबोर्ड के थ्रू देते हैं, तब फिर डिस्प्ले वो आता नहीं है, तब आप परेशान हो जाते हैं, फिर आपको इधर उधर फ़ोन करना पड़ता है। तो नेक्स्ट टाइम कभी भी ध्यान रखें, जब भी अगर अपन ग्राफिक्स कार्ड लगाते हैं तो डिस्प्ले कहाँ से देना पड़ता? मदरबोर्ड यहाँ से नहीं देना है, फिर आपको यहाँ से देना पड़ता है। ये ग्राफिक्स कार्ड नहीं तो फिर यहाँ से देना है। ये विशेष सोचता है, ध्यान रखें। ये हो गया आपका मशीन असेंबल। अभी अपन इसमें विंडोज़ लगाएंगे, विंडोज़ का भी आपको बता देंगे। तो अभी अपन ने पावर कनेक्शन लगा दिया है इसमें। एक्चुअली एसएमपी इसमें सबसे पहले पावर लगाना पड़ता, उसके बाद में एक्चुअली अपन ने ये HDMI केबल कहाँ लगी है? ग्राफिक्स कार्ड में लगी है, ध्यान रखना विशेष तौर से। ग्राफिक्स कार्ड में लगी है, अपन ऑन किए मॉनिटर। इसमें बैकलाइट भी दिया हुआ है, LED बैकलाइट। नवीन है, थोड़ा वेट लगता है। अच्छा अच्छा। विंडोज अपन कैसे इंस्टॉल करते हैं वो भी आप समझ लीजिए। पहले पेनड्राइव लगाना पड़ता है, इसमें तो थोड़ा बड़ा अजून 2 मिनटं बंद कर। ये अपन ने सबसे पहले इसमें एक्चुअली ये विंडोज 11 का पेनड्राइव लगाया। ये पेनड्राइव ये अपनी विंडोज अपन 11 इसमें इंस्टॉल कर रहे हैं, तो वो भी आप समझ लीजिए। विंडोज कौन सा है? कैसे इंस्टॉल करना पड़ता है इसमें? विंडोज कौन सा बटन दबाते हैं सबसे पहले? हैं? F11 10 10 11 12। इसमें नॉर्मली अपने को 10 है, 11 है, 12 ये अपने को दबाना पड़ता है, तब अपने बायोस का सेटअप आता है, फिर अपने विंडोज इंस्टॉल करना पड़ता है। कर भाई चालू कर। विंडोज 10 करून देतो अच्छा रहेल। 11 लेटेस्ट 11 करो। हाँ
वो क्या है मैं सेटअप 3000 नॉर्मली कस्टमर की हार्ड डिस्क इच्छा चेंज हो गई तो अपन विंडोज 11 में विंडोज अपन 10 कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? 10 कर रहे हैं। नॉर्मली शुरुआत में F11, 10 और 12 ये दबाना है। ये अपन विंडोज 10 लगा रहे हैं। हो तेच म्हटलं त्यांना तर नाही म्हणे येते म्हणे काही प्रॉब्लेम नाही हो क्या आहे हे DDR5 म्हणून आलं तर हे इलेक्ट्रॉनिक्सचं DDR3 आहे DDR4 आहे नहीं 12 जनरेशन तो विंडोज 10 अभी इंस्टॉल हो रहा है। 34,000 इसमें क्या करना पड़ता है भाई? नेट कनेक्ट नहीं करना है। नेट कनेक्शन नहीं करना है, ध्यान रखना। विंडोज अपन कौन सा लगा रहे हैं? 10 Pro। 10 प्रोफेशनल लगा रहे हैं। आता बस इंस्टॉलेशन होणार आहे ये अपने एक्सेप्ट करना है यहाँ पे। मतलब काय आहे इथे पार्टीशन अभी कर रहे हैं बाद में? नहीं बाद में वो तो न्यू करके वो उसका पार्टीशन अपन बाद में कर देते हैं। ठीक है। विंडोज अभी 10 इंस्टॉलेशन चालू हो चुका है। मतलब इसमें नष्ट करून दिया अगर SSD रहता तो विंडोज 10 आपको फास्ट इंस्टॉल होता है। एक हे वाली रॅम आणि आणखीन 8 कोणती 8 GB ठीक आहे तर मग 8 GB कोणती काय 4 3 4 विंडोज इंस्टॉलेशन आपको चालू है। जो इसमें अपना ग्राफिक्स कार्ड लगाया है वो 730 लगाया है। कौन सा लगाया है? हेलो 730 GT 730 ग्राफिक्स कार्ड लगाया हेलो मैं बाद में कॉल करता काम में हूँ। हाँ काम में है, थोड़ा मैं काम में हूँ, थोड़ी देर में कॉल करता हूँ। है। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा वीडियो अबे यार 3 से 4 बार देखोगे काम कर रहा हूँ, आपको वीडियो समझ आ कॉल कर जाएगा। ठीक है। हाँ हॅलो यानी नॉर्मली अपने स्टडी पर्पज़ के लिए सबसे बढ़िया रहता है आपको वीडियो देखने से 3-4 बार देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। कोण ठीक आहे ठीक आहे एक ग्राफिक्स कार्ड के ड्राइवर ऑनलाइन थे सीडी भी है इसकी सीडी भी है ना सीडी भी है ना ओके मेरी गाड़ी का पैसेंजर का टाइम हो रहा है कि निकल के पूछ विंडोज इंस्टॉल 100% हो चुका है। हॅलो विंडोज गेल्यावर बेसिकली गेल्यावर ड्रायव्हर सबमिशन आपल्या छोटू देख लो बेटा, हाँ इसको रिस्टार्ट करना है कि क्या करना? पेन ड्राइव वो निकालना। अपने आप हो जाएगा। ठीक है, पेन ड्राइव निकाल रहा है? हाँ रिस्टार्ट होने के निकाल बाद दो। इतना होने के बाद में पेन ड्राइव आपको निकाल देना है। निकाल दिया अभी ये तो वाईफाई है। वाईफाई का भी Bluetooth option अपन Wi-Fi। लगा है। स्टडी पर्पज़ या स्टूडेंट के लिए सबसे बढ़िया रहता है। असेंबल कैसे किया जाता है, विंडोज़ कैसे लगाते हैं, वो देखने के लिए वीडियो आप 3 से 4 बार देखोगे तो आपको धीरे धीरे समझ में आ जाता है।
नॉर्मली अपन स्कूल में जब जाते हैं पढ़ाई कराते हैं तो प्रैक्टिकल उसमें बहुत ही लिमिटेड रहती है, और प्रैक्टिकल आप करोगे तभी आपको इसमें याद हो जाता है। 3-4 बार करने से आपको प्रैक्टिस हो जाती है। प्रैक्टिस होने के बाद में आप आराम से कर सकते हो। ये ईवीएम का लोगो इसलिए दिखा रहा है, मदरबोर्ड इसमें ईवीएम कंपनी का है। हेलो हेलो, बराबर इंग्लिश इंडिया कौन? अबे बोलना काम है। नेट कनेक्ट नहीं करना वरना ज़्यादा टाइम ले लेता। नेट कनेक्शन करने के लिए नेट कनेक्ट किया तो ज़्यादा टाइम ले लेता इंस्टॉल करने। अच्छा, इंटरनेट कनेक्शन अभी नहीं करना है क्या? हाँ, आई डोंट हैव। ठीक है, तो शुरुआत में इंटरनेट कनेक्शन आपको कनेक्ट नहीं करना है, इसमें ज़्यादा टाइम लेता है। इसमें नाम लिख देते हैं। ये बेसिक वाला ये है ना, ड्राइवर से सब है तो भैया उसमें SSD में डाल दूँगी कि इसके ग्राफिक्स के और मदरबोर्ड के, वो इसलिए क्या है, फिर बाद में जैसे अपने को फॉर्मेट वगैरह की दिक्कत नहीं होना चाहिए। इसकी सीडीज नहीं आती क्या भैया? प्रोसेस आजकल ग्राफिक्स कार्ड ना, हाँ ग्राफिक्स पहले आती थी सीडी, आजकल सीडी नहीं आती ग्राफिक्स कार्ड में। वही वो तो आजकल इसके प्लग एंड प्ले ड्राइवर रहता है। आप डाल देना। हाँ सीडी वाला सिस्टम बहुत ही कम हो गया आजकल, हाँ पहले आती थी साथ में। प्रोसेसर बसवं लागेल ना. नाही, मदरबोर्ड चेंज कर। डाटा नाही गेला. ये आपका पीसी अभी रेडी हो गया। बाकी इसमें जो आप ड्राइवर है, सॉफ्टवेयर है, वो आपको रन करने पड़ते हैं। पीसी एक बार रिस्टार्ट कर दो तो अच्छा रहेगा। इसका पार्टीशन भी अभी आपको करना पड़ेगा।